दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जी हाँ दोस्तों। लेकिन आपको पता नहीं है, अपने फ़ोन का कीबोर्ड का जो साउंड होता है उसको ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो। तो यहाँ पर अपने आईफोन के अंदर जाके आपने कहाँ पर भी मतलब कुछ भी सर्च करता हूँ तो आपको यहाँ पर कीबोर्ड में से कोई आवाज़ सुनाई देती है। मैं बस ध्यान से सुनना। तो अगर आपके भी आईफोन के अंदर इस तरह का कोई भी सर्च करने के बाद कोई भी कीबोर्ड के अंदर आवाज़ आता है टक टक करके, तो आप इसको ऑफ करना चाहते हो। आप बहुत से लोग इससे इरिटेट हो जाता है तो आप इसको बंद करना चाहते हो, लेकिन आपको पता ही नहीं है अपने आईफोन में इस कहाँ पर सेटिंग होता है, इसको बंद कैसे कर सकते हो। सिंपल, आपको यहाँ पर करना कुछ भी नहीं है फ्रेंड्स। अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। अपने आईफोन की सेटिंग को ओपन करने का यहाँ पर जनरल के ऊपर क्लिक कर देना है। जनरल, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद थोड़ा नीचे करना है, नीचे नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपके सामने यहाँ पर कीबोर्ड का ऑप्शन शो करेगा। तो बहुत से कीबोर्ड आईफोन है इस तरह यहाँ पर ऑप्शन शो करता है। जी हाँ फ्रेंड्स, बहुत से आईफोन है इस तरह यहाँ पर यह ऑप्शन शो करता है। यदि आपको चेक करना है आपके यहाँ पर साउंड का ऑप्शन शो कर रहा है कि नहीं कीबोर्ड में, यदि अगर आपके आईफोन के अंदर शो नहीं कर रहा है इस तरह, इसे यहाँ पर सिंपली ऐसे बैक करना है। यहाँ थोड़ा नीचे और जाना है। नीचे आपके सामने साउंड का ऑप्शन शो करेगा, साउंड हाई पर इस तरह का। थोड़ा नीचे आने के आपको कीबोर्ड फीडबैक इस तरह का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर आपको साउंड का ऑप्शन शो करेगा। दोस्तों साउंड को इसको ऑफ कर देना है। जी हाँ फ्रेंड्स, इसको ऑफ कर देना है इस तरह। इसको ऑफ कर देने के बाद सिंपली ऐसे बैक करना है। बैक करने के बाद आप यहाँ पर कीबोर्ड के अंदर कुछ भी टैप करोगे तो आपका कीबोर्ड में से आवाज़ नहीं बाहर निकलेगा दोस्तों। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप भी यहाँ पर कीबोर्ड में ट्राई करोगे अपने कीबोर्ड में से आवाज़ नहीं आएगा। अगर आपको भी वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को एक लाइक, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना।